मयंक, किसी ने आपको दिल से याद किया है। मयंक, किसी ने आपको दिल से याद किया है। मयंक, किसी ने आपको दिल से याद किया है। मयंक, किसी ने आपको दिल से याद किया है। मयंक, किसी ने आपको दिल से याद किया है। मयंक, किसी ने आपको दिल से याद किया है। तो हेलो दोस्तों, आज हम आप सभी के लिए लेके आ चुके हैं मयंक नाम की रिंगटोन। तो यह रिंगटोन अगर आपको दिल से पसंद आए दोस्तों, दिल से पसंद आए तो प्लीज़ एक प्यारा सा लाइक और चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी न्यू नाम के साथ में। आप देखते रहिए हमारा यूट्यूब चैनल XYZ ATM रिंगटोन।